लियो। और केशव ऐसे, केशव सो रखा है पूरा, केशव केशव देखिए क्या है केशव। मैं इसकी आंखें देख पा रहा हूँ, मैं ऐसे देख रहा हूँ कि केशव क्या देख रहा है। मैंने बोला चेक कर, मैं मरने वाला हूँ, मैं कुछ ऐसे कुछ भी हो सकता है भाई। तो केशव यूं ऐसे ऐसे आंख खुलता है, सही तो है, और सो जाता है। और मैं भी मान लेता हूँ, हाँ केशव ने बोला तो होगा। मैं फिर से उस हाथ को ढीला छोड़ दूं, नहीं, मेरे अंदर से इंस्टिंक्ट आ रहा है, क्योंकि इस बार जब मैं धीरा छोड़ा तो वो चलने लग गया मेरे हाथ पे। कुछ तो था जो ऊपर जा रहा है, ऐसे जा रहा है। मैं ऐसे एकदम से यूं होता हूँ, और मैं नींद में यूं, और मैं ऐसा जोर से दबाता हूँ। हाँ ऐसी आवाज की थी उसने भी, एक आखिरी ऐसे, और मैं ऐसे जोर से दबाता हूँ।